दोस्तों नमस्कार, हमारे YouTube चैनल मेडिसिन रिव्यू में आपका स्वागत है। हम आपके लिए आज लेकर आए हैं लेसी कफ एलियस सिरप के बारे में। यह सिरप किस में काम आता है और इसका क्या साइड इफ़ेक्ट है, इसको हम किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं और किस में यूज़ कर सकते हैं, इसके बारे में हम आपको पूरी जानकारी बातें करके देंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को आप पूरा देखिए और अच्छे से देखिए, तभी आपको लेसी कफ एलियस सिरप के बारे में आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप ज़रूरतमंद लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ जो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब लिखा हुआ है उस पर आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आप बेल आइकन को दबा दीजिए, इससे आपको हमारी न्यू वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले पा सकेंगे। हाँ तो दोस्तों आइए जानते हैं लेसी कफ एलियस सिरप किस में काम आता है। इससे पहले इसका कंपोजिशन देख लेते हैं। इसका कंपोजिशन लियोसाल्बुटामॉल सल्फेट, अम्ब्रोक्सल HCl एंड गैफनेशियन सिरप है और ये क्लोन कंपनी इसको मैन्युफैक्चरिंग करता है और यह 100 ml का सिरप आता है। मार्केट में आपको हर जगह अवेलेबल मिल जाएंगे। आप किसी भी मेडिकल स्टोर पे इसको आसानी से ले सकते हैं। लेसी कफ एलियस सिरप को आप आसानी से मेडिकल स्टोर पे ले सकते हैं और ये 100 ml का आता है और 100 ml का MRP है 88 रुपीज़, 88 रुपये इसका MRP है 100 ml का। और ये किस में यूज़ किया जाता है इसके बारे में हम आपको बता दे रहे हैं। ये ब्रोंकोडिटर सिरप है, ओमेक्लोटिक एक्सपेक्टोरेंट सिरप है और यह सर्दी, खांसी, जुखाम और अस्थमा, सीओपीडी और जैसे सांस लेने में तकलीफ़ हो तो उसमें आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। खांसी, बलगम वाली खांसी में इसका ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और मिकोलेटिक ब्रोंकोडिटर, ये मिकोलेटिक और ब्रोंकोडिटर सिरप है। अगर आपके गले में और छाती में बलगम जम गया हो तो ये सिरप का बेहद ही रिस्पांस हो और फ़ायदेमंद लेसी कफ एलियस सिरप है। और इसका साइड इफ़ेक्ट क्या है इसके बारे में हम आपको बता दे रहे हैं। इसका कुछ खास साइड इफ़ेक्ट नहीं है और शरीर पे इचिंग होना और रेड कलर का चकत्ते पड़ना इस तरीके से इसका कुछ साइड इफ़ेक्ट है। और इसको हम किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। एलर्ट को 2 ढक्कन दिन में 3 बार सुबह, दोपहर, शाम यूज़ कर सकते हैं और चाइल्ड को 1 ढक्कन सुबह, दोपहर 3 बार, सुबह, दोपहर, शाम दिन में 3 बार इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस्तेमाल करने के बाद इसको पानी नहीं लेना है, ये विदाउट पानी से इसका यूज़ किया जाता है। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप ज़रूरतमंद लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद आप बेल आइकन को दबा दीजिए, इससे आपको हमारे न्यू वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले पा सकेंगे। धन्यवाद दोस्तों।